ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا تمام قسم کی تعریفات اللہ رب العالمین وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہیں جو ساری کائنات کا تنہا خالق و مالک ہے اور بے شمار درود و سلام ہوں اللہ کے آخری نبی جناب کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ پر. محترم سامعین، عزیز مار بہنوں، اسلام زندگی کے تمام شعبوں کے تعلق سے جو احکامات اور اصول و ضابطے بیان کرتا ہے، اس پر ہمارا ایمان اور یقین ہے کہ دنیا میں کوئی اس سے بہتر اصول و ضوابط نہیں پیش کر سکتا، چاہے وہ عقیدے سے متعلق ہو، تجارت سے متعلق ہو، معاشرت، گھریلو سماجی زندگی سے متعلق ہو، یا مرنے کے بعد کی ایک نئی اور حقیقی کبھی نہ ختم ہونے والی زندگی سے متعلق ہو. اسلام نے کسی شعبے میں ایسا نہیں ہے کہ کسی کو بہت زیادہ اہمیت دی اور کسی کو کچھ کم اہمیت دی، نہیں. جس کا جو مقام، جتنی حیثیت اور ضرورت ہو سکتی تھی، اتنا برابر ساری چیزوں کو بیان کیا گیا. انسان ایک سماجی جانور ہے، یعنی سماج اور معاشرے کے بغیر وہ نہیں رہ سکتا. لوگوں سے کٹ جانا، تنہائی اختیار کرنا، یہ اسلام کے اندر پسندیدہ نہیں، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وہ بندہ جو لوگوں کے درمیان رہ کر ان کی باتیں سنتا ہے، صبر کرتا ہے، برداشت کرتا ہے، یہ زیادہ بہتر ہے اس آدمی سے جو لوگوں سے تنہائی علیحدگی اختیار کرے. میں سورہ حجرات کے تناظر میں چند اہم باتیں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں، اسی کی یہ تمہیدی کچھ باتیں تھیں. پوری ایک سورہ قرآن مجید نے ہماری سماجی زندگی سے متعلق نازل کی. اگر ہمارا عقیدہ، ہمارا ایمان بہت اچھا ہے، ہم اللہ کی ذات کے پر جیسا ایمان رکھنا چاہیے، تو لازمی چیز ہے کہ ہماری سماجی زندگی سب سے بہتر ہونی چاہیے. صحابہ، ان کے بارے میں حیرت ہوتی ہے کہ جس علاقے کو فتح کیا کرتے تھے، فتح کے بعد جب اس علاقے کو چھوڑ کر جاتے تو وہاں کے رہنے والے رونے لگتے تھے، اس لیے کہ اس جگہ جانے کے بعد صحابہ ایسا نظام، ایسا عدل قائم کرتے کہ انہیں محسوس ہوتا کہ اس سے بہتر نظام زندگی ہم کو کوئی نہیں دے سکتا، اس سے بہتر تحفظ ہمیں کوئی نہیں دے سکتا. حالانکہ دنیا میں عام طور سے فاتح کو اچھی نظروں سے دیکھا نہیں جاتا، یعنی جو کسی علاقے کے پر قبضہ کرتا ہے، قابض ہوتا ہے، اسے فتح کرتا ہے. آپ خود دیکھیے، 1947 میں ہمارا ملک آزاد ہوا، اس کے پہلے انگریز یہاں قابض تھے، فاتح کی حیثیت سے زندگی گزار رہے تھے. کون سا ہندوستانی ہے جو انگریزوں کو اچھا کہے گا؟ نہیں.
बल्कि उनसे निजात हासिल करने वाले 15 अगस्त को हम खुशी का दिन मनाते हैं। लेकिन सहाबा का मामला ऐसा नहीं था, बल्कि उनके जाते हुए देखकर लोग रोते थे। वो ऐसा इंसाफ, ऐसा अदल कायम करते, लोगों को ऐसे आकाम और ज़िंदगी के ऐसे मकसद से आगाह करते। वो सारी चीज़ें कुरान मजीद के इन्हीं अहकाम की रोशनी में थी। अगर कोई ये कहता है कि मेरा अकीदा सबसे बेहतर है, अल्लाह की ज़ात, अल्लाह की सिफात के बारे में सबसे बेहतर इल्म रखता हूँ, और अगर उसकी ज़िंदगी के अंदर उसके ख़िलाफ़ बातें पाई जाती है, इसका मतलब यह है कि उसका अल्लाह पर वैसा ईमान नहीं है जैसा होना चाहिए। बुखारी की बहुत मशहूर रिवायत, आपको हैरत होगी, जिसे इमाम बुखारी ने किताबुल अदब में नकल किया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीन समाजी ज़िंदगी को बयान किया, समाजी ज़िंदगी के तीन अहम बातों को, और तीनों चीज़ों के पर अल्लाह और आखरत के दिन के पर ईमान रखने को लाजिम करार दिया। कहा, मन काना युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर फलियकुल खैरन अव लियस्मुत, मन काना युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर फला युदी जारा, मन काना युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर फलयुकरिम ज़ैफा। तीन अहम बातें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान की, जिसका ताल्लुक असल में समाज से है। लेकिन उससे पहले आपने कहा, मन काना युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, जो अल्लाह और आखरत के दिन पर ईमान रखता है। अल्लाह और आखरत के दिन पर ईमान को किन चीज़ों से जोड़ा गया? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, फलयुकरिम ज़ैफा, उसे अपने मेहमान की तकरीम करना चाहिए। यह समाजी ज़िंदगी का मसला है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जो अल्लाह और आखरत के दिन पर ईमान रखता है, फलयकुल खैरन अव लियस्मुत, उसे चाहिए कि भली बात कहे वरना खामोश रहे, अपनी ज़बान को बंद रखे। यह भी समाजी ज़िंदगी का मसला है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, मन काना युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर फला युदी जारा, जो अल्लाह और आखरत के दिन के पर ईमान रखता है, उसे चाहिए कि अपने पड़ोसी को तकलीफ ना दे। तीन बातें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान की, जिसका ताल्लुक समाज से है। लेकिन आपने कहा कि जो अल्लाह और आखरत के दिन पर ईमान रखता है, इसका मतलब क्या है? अगर हमारा अल्लाह और आखरत के दिन के पर ईमान कमज़ोर है, तो हम ये चीज़ें करेंगे जिससे हमको मना किया जा रहा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने, जैसा कि इब्ने हिब्बान की रिवायत है, दो औरतों का तस्किरा हुआ। एक औरत ऐसी थी जो नमाज रोज़े की बड़ी पाबंद, और उसके अलावा नफल रोज़े, नफल नमाज़ें, इन चीज़ों का बहुत ज़्यादा एहतमाम, यानि पांचों फ़र्ज नमाज़ें अदा कर रही हैं, तहज्जुद पढ़ रही है, इशराक की चाश्त की नमाज अदा कर रही है, बकिया दिन भर की 10 या 12 सुन्नत मुअक्कदा उसे अदा किया जा रहा है, तहय्यतुल वुदू यानि जितनी नफल नमाजें हैं रोज़े रमदानुल मुबारक के रखने के बाद, उसके अलावा जितने रोज़े हैं, पीर का रोज़ा कहिए, जुमेरात का रोज़ा रखिए, अय्याम 20, 13, 14, 15, 3 तारीख का रोज़ा, सारे रोज़ों का एहतमाम हो रहा है। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये बताया गया कि उसकी ज़बान से, उसके अखलाक से उसके पड़ोसी महफूज नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि वो जहन्नमी है, यानि इतनी इबादत रोज़े नमाज के बाद वो अल्लाह की जन्नत की मुस्तहिक नहीं बन सकती। आपने क्या कहा? मन काना युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर फला युदी जारा, जो अल्लाह और आखरत के दिन पर ईमान रखे, उसे अपने पड़ोसी को तकलीफ़ नहीं देना है। इसका मतलब यह है कि अल्लाह और उसके ईमान ऊपर आखरत के पर ईमान मजबूत नहीं है, उसके जो तकादे होने चाहिए वो नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सीधी बात करते हैं। बुखारी की, मुसनद अहमद की मशहूर रिवायत, दो सहाबी अपना झगड़ा लेकर आए ज़मीन के पर, आपने सिर्फ इतना कहा कि हो सकता है कि तुम में का कोई शख्स चर्ब ज़बान हो, और अपनी चर्ब ज़बानी की बुनियाद के पर फ़ैसला अपने हक में मनवा ले, जबकि उसके हक में नहीं होना चाहिए, तो जान ले के मेरे पास से आग का एक टुकड़ा लेकर जाएगा। ये नहीं कि नबी ने उसकी चर्ब ज़बानी की बुनियाद के पर फ़ैसला उसके हक में कर दिया, हालांकि नहीं होना चाहिए था, तो वो उसका बन गया है। नहीं, काजी अगर गलत फैसला करता है, जज अगर गलत फैसले देता है, तो दुनिया में अगरचे उन चीज़ों की बुनियाद पर कुछ मिल जाएगा, आखरत में नहीं मिलेगा, हकीकत में वो फैसला नाफिज नहीं होगा। दोनों सहाबी ने कहा कि अल्लाह का रसूल, ज़मीन हमारी नहीं है, छोड़ दिया। ये आखरत के दिन के पर ईमान की मजबूती की दलील है।
सहाबा में तनाज़ात इख्तलाफात क्यों कम थे? उनका ईमान बहुत मज़बूत था। वो अपनी ज़ातिया से बढ़कर अल्लाह, उसके रसूल और दीन को अहमियत दिया करते थे। और आज हम अल्लाह, उसके रसूल, उसके दीन को सानवी हैसियत देकर रखे हैं। अपनी ज़ातियात या अपना इंतकार, अपने बातें, ये ज़्यादा अहमियत रखती हैं। जबकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी ज़िंदगी का मुताला कीजिए, अपनी ज़ात के लिए आपने कभी इंतकाम नहीं लिया, कभी अपनी ज़ात के लिए नहीं, वरना आपको तकलीफ़ें कम दी गई। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जा रहे थे। एक देहाती बद्दू, अखलाक ज़बान हर एतबार से बेहतर नहीं होते, उस शख्स ने आते साथ पीछे से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चादर को पकड़कर खींच लिया। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि मैंने गर्दन में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चादर की धारी के निशान को देखा, इतनी सख्ती से उसने खींचा था। और कहा कि मोहम्मद, जो माल अल्लाह ने तुमको दिया है उसने मुझको दो। बताइए, आपके साथ अगर ये हादसा पेश आए क्या करेंगे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुरा कर पलटे, कहा कि इसको जो ज़रूरत है उसको पूरा कर दिया जाए। अपनी ज़ात के लिए कभी आपने इंतकाम नहीं लिया। यहाँ ज़ातियाँ सबसे अहम है। दीन को हम तरजीह दे रहे हैं या तो अपनी ज़ातियात को, सबसे अहम चीज़ है, हमें चॉइस करना है, तवज्जो देना है। तो ये आखरत की तरजीहात, हर मामले को आखरत और अल्लाह के पर ईमान के साथ जोड़ा गया है। जितना ईमान पुख्ता होगा अल्लाह के पर, आखरत के पर, हमारे मामलात ज़िंदगी उतने बेहतर होंगे, उतने संवरे हुए होंगे। हो सकता है कि इंसान होने के नाते बहुत सारे मामलात पेश भी आ जाए, लेकिन ये ईमान उन सारी चीज़ों की तलाफ़ी का ज़रिया बनेगा। इंसान अपना मुहासबा करेगा और उसके बाद अपनी ज़िंदगी की इस्लाह करेगा। तिर्मिज़ी की एक बहुत प्यारी रिवायत, हज़रत शद्दाद बिन औस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, अलकय्यिस मंदान नफ्सा, हकीकत में चालाक कौन है? जो अपने आप का मुहासबा करता है। आज तो लोग सोशल मीडिया के पर सुबह सुबह उठने के बाद बल्कि 24 घंटों में 18 घंटे सिर्फ पोस्ट ही शेयर करते हैं, इंतहाई आला, इंतहाई प्यारी, चाहे वो हदीसें हों या तो अक़वाल ज़र्री हों, और यही सोच करके ये मेरे लिए नहीं दूसरों के लिए है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि चालाक कौन है? जो अपना जायज़ा लेता है, अपना मुहासबा करता है, दूसरों का नहीं। यहाँ दूसरों के मामलात पर हमारी निगाह बड़ी शदीद है, अपने मामलात के बारे में हम इंतहाई बेफिक्र। वामिला लिमा बादल मौत, और मरने के बाद की तैयारी करता है। चालाक कौन है? जो अपना मुहासबा करता है और मरने के बाद की तैयारी करता है। हम जो भी कर रहे हैं, खुद गौर कीजिएगा, हमारा ये अमल हमारी आने वाली ज़िंदगी के लिए क्या फ़ायदा देगा, उससे हमको क्या बेनिफिट है? हम नुकसान उठाने वाले हैं या तो उसके ज़रिए कुछ फ़ायदा हासिल होगा? आप खुद गौर कीजिए। हम दुनियावी ज़िंदगी में हर जगह के प्रॉफिट और लॉस के बारे में सोचते हैं, जबकि दुनियावी ज़िंदगी ये ख़त्म हो जाने वाली, हमने आखरत के बारे में जो कभी ना फना होने वाली, कभी ना ख़त्म होने वाली है, क्या जायज़ा लिया, कितना मुहासबा किया? हज़रत मुग़ीरा बिन शोबा रज़ी अल्लाह तआला एक मतबा रात के वक्त चराग के पर हाथ लगाया, हटा लिया। उनके ग़ुलाम ने कहा कि हज़रत आपने ये क्यों किया? कहा कि देख रहा था कि क्या दुनिया की आग को मैं बर्दाश्त कर सकता हूँ, नहीं कर सकता। चराग के पर हाथ चंद लम्हों के लिए लगाकर हटा लेता है इंसान, उसे बर्दाश्त नहीं कर पाता। आखरत की आग जो कि दुनिया की आग से 69 गुना ज़्यादा होगी, क्या उसको हम बर्दाश्त कर पाएंगे? ये सहाबा थे। वामिला लिमा बादल मौत, मरने के बाद की तैयारी किया करते थे। वलादिस मन अतबा नफ्सहु हवा वतमन्ना अलल्लाह, आजिज निकम्मा कामचोर कौन होता है? जो ख्वाहिशात के पीछे अपने आप को लगा देता है और अल्लाह से बड़ी बड़ी उम्मीदें वाबस्ता करता है। उम्मीदें अमल की बुनियाद पर होना चाहिए, अकीदे की बुनियाद पर, ईमान की बुनियाद पर होनी चाहिए। और अगर ये चीज़ें नहीं हैं, ये बुनियाद यही है, तो अल्लाह से आप क्या उम्मीद वाबस्ता करेंगे? तो ये बहुत अहम बात है। क़ुरान ने जो अहकाम बयान किए हैं सूरह हुजरात में, मैं इख्तिसार के साथ आपके सामने रख रहा हूँ। ये ईमान बिल्लाह और ईमान बिल आखरा से जुड़ा हुआ मसला है।
अगर ये चीज़ें, ये अकीदे, ये ईमानियात मजबूत होंगे तो यकीनन हमारी अमली ज़िंदगी, समाजी ज़िंदगी के अंदर वैसे असरात होंगे। अगर आप अच्छे इंसान नहीं हैं, आपके अखलाक, आपकी ज़बान, आपके मामलात के ऊपर लोग उंगलियाँ उठा रहे हैं, उन्हें तकलीफ़ें हो रही हैं, तो आप समझ जाइए कि आपका अल्लाह और आखरत के दिन के ऊपर ईमान कमज़ोर है, उसे मजबूत कीजिए। आप अगर अल्लाह के जब्बार होने के पर यकीन रखते हैं कि वो इंतहाई ज़बरदस्त है, बंदों को सज़ा देगा, उनके मामलात के बारे में बारीक भी हैं, तो फिर उसका असर ये होना चाहिए कि आप कोई गलत काम ना करें। अगर हम स्कूल में बच्चों को देखते हैं, कोई टीचर इंतहाई सख्त होता है, छोटी सी गलती के पर सज़ा देता है, तो बच्चे बहुत चौकन्ना रहते हैं। ये तो हमारी ज़िंदगी का छोटा सा हिस्सा, या समाज और मुआशरे के अंदर किसी इंसान के बारे में हमको पता है कि बड़ा सख्त मिजाज है, तो हम एहतियात बरतते हैं, उसे मजाक तक नहीं करते। तो अल्लाह तो जब्बार है, पूरे इख्तियार, पूरी कुदरत वाला, पूरी बस्तियों को लम्हे भर में ख़त्म कर देता है, फना कर देता है। उसके एक हुक्म के पर समुंदर के अंदर तुगियानी आती है, ज़मीन फट जाती है, ये सारी उसकी जब्बारियत के मुजाहरे हैं। तो उस जब्बार से हमको डर नहीं लगता, इंसानों से इतना खौफ और जब्बार से कोई खौफ नहीं। कुरान मजीद ने सबसे पहली और बुनियादी चीज़ रखी है तहकीकात, ख़बरों की तहकीकात। कोई भी बात जब तक आप तक पहुंचती है, उसकी तहकीक कीजिए। बदगुमानी, इन सारी चीज़ों को ख़त्म कर दिया गया। इस्लाम में शकूक और शुबात की चीज़ नहीं है। कुरान अपनी इब्तिदाई में ही कहता है ज़ालिकल किताब ला रैब फी, इस किताब में कोई शक नहीं, नो डाउट। शुबहात की बुनियाद के पर इस्लाम के किसी मामले को हल नहीं किया गया, नहीं, बुनियाद ही नहीं रखी गई उसके पर। सारी चीज़ें ईमान और यकीन की बुनियाद के पर। कुरान ने कहा ईमान वालों इन जाकुम फासिकुम बिनबईन फतबयनु, अगर कोई फासिक खबर लेकर आता है उसकी तहकीक करो। आज खबरें कितनी आती है, मैं सिर्फ इशारे में चंद बातें कह दूं। ख़ास तौर से बैनुल अक्वामी सतह के पर खबरें आती है। मीडिया जो आज का सबसे पावरफुल जरिया बना हुआ है खबरों के पहचाने का, कितनी तहकीकात, कितनी तस्दीकात है, नहीं है। फौरन ईमान ला, एक तरफ ये कहा जाता है कि मीडिया 90% से ज़्यादा यहूदियों के हाथ में है, और उसके बाद जब वही मीडिया कोई ख़बर बयान करता है फौरन ईमान लेकर आ जाते। एक तरफ ये कहते हैं कि वो यहूदियों के हाथ में, उसके बाद ईमान भी है, मान भी लेते हैं, क्या बात हुई। ये अवामी बैनुल अक्वामी सतह की बात, मैं अपनों के दरमियान की बात आपको कह रहा हूँ। किसी के ताल्लुक से हमारा घर है, ख़ास तौर से ख़वातीन में भी मसाइल होते हैं, हम किसी के ताल्लुक से अगर देख रहे हैं, सुन रहे हैं, तो क्या होना चाहिए? शुभहात भी नहीं होना चाहिए। हमारा कोई अमल ऐसा ना हो जिसकी बुनियाद के पर शुभहात भी पैदा हो। हर जगह पर इंसानी चीज़ों को अलहदा कर दिया गया है। कुरान ने कहा कि जब खबर लेकर आए फतबैनु, उसकी तहकीक करो, उसकी हकीकत तक पहुंचने की कोशिश करो कि इस खबर में क्या है। बसा औकात इंसान को सुनने में ख़ता हो सकती है, देखने में चुकी हो सकती है, हो सकता है इंसान है, आप जो देख रहे हैं हकीकत वो ना हो, या आप जो सुन रहे हैं हो सकता है कि वो समझ ना पा रहे हैं जो बातें वो की जा रही हैं। सबसे पहली चीज़ तो ये कि आपको टोह में रहने, किसी की जासूसी करने, इन चीज़ों से मना किया गया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अगर कोई शख्स किसी की बात, कौम हो, लोग हैं, किसी की बात को सुनता है, जबकि वो नापसंद करते हैं कि उसकी बात को सुना जाए, सुब फी उज़्नैहिल आनुक यौमल क़ियामा, क़यामत के दिन उसके कान में सीसा पिघला कर डाला जाएगा। कितनी सख्त तक तसव्वुर इंसान कर ले तो कांप जाए। इस्लाम में समाज के ताल्लुक से इतने सख्त अहकामात हैं, क्यों? जब आप बात सुनेंगे, सबसे पहली चीज़ तो यह है कि आपके दिल में उसके ताल्लुक से बुरे ख्याल आएंगे, और अगर आपने उस बात को दूसरों के दरमियान जाकर बयान किया तो नतीजा क्या निकलेगा? सबसे पहला स्टेप तो यह है कि वो गीबत में शुमार होगा, दूसरा स्टेप है कि वो चुगलखोरी में शुमार होगा। एक अजीब व गरीब बात, अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे असलाफ को कितनी समझ अता की थी, शऊर उनके सोचने का, समझने का अंदाज कितना प्यारा था। शेख मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहीमुल्ला, किताबु तौहीद अकीदे के पर बहुत शानदार किताब,
जब वो बाबू सहर जादू का चैप्टर कायम करते हैं, वहाँ पर रिवायत लेकर आते हैं चुगलखोरी के ताल्लुक से, ला दखुलुल जन्नत नम्माग, चुगलखोर जन्नत में दाखिल नहीं होगा। अब आप पहले मरहले में गौर करेंगे कि जादू और चुगलखोरी में क्या मुमासलत है। बाप जादू का कायम किया गया है, हदीस बयान की जा रही है चुगलखोरी के ताल्लुक से, ये क्या बात हुई? वही बताना मकसूद है जो शेख मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहीमुल्लाह ने नकल किया। जादू का मकसद क्या होता है? तफरीक, इख्तिलाफ, दुश्मनी, बुनियादी मकसद वही है जादू का। मियाँ बीवी के दरमियान, रिश्तेदारों के दरमियान, दोस्तों के दरमियान तफरीक, इख्तिलाफ पैदा करना, ये जादू का बुनियादी मकसद है। युफर्रिकून बिही बैनल मरई वज़ौजी, कुरान मजीद ने बयान किया उस जादू के जरिए वो मियाँ बीवी के दरमियान इख्तिलाफ पैदा करते थे। और चुगलखोरी, आपको अगर जादू करना है या करवाना है, सबसे पहली चीज़ है कि आप जादू करना चाहेंगे आपको सीखना पड़ेगा, करवाना है पैसे खर्च करना पड़ेंगे। जबकि चुगलखोरी में ये सारी चीज़ें नहीं हैं, आपने किसी की बात सुनी जाकर लगा दिया, ना तो आपको उसके लिए मेहनत करने की ज़रूरत है ना तो खर्च करने की ज़रूरत है, एक की बात सुनी दूसरे के पास जाकर लगा दिया। लेकिन नतीजा क्या है? जो जादू का होता है, बल्कि जादू बसा औकात अपना असर ना करे। कैसे? बंदा सुबह शाम के असकार पढ़ता है, जादू के तोड़ की चीज़ें इस्तेमाल करता है तो उसकी बुनियाद के पर जादू ना असर करे। लेकिन चुगलखोरी का असर अगर जिक्र असकार किया गया तब भी हो जाएगा। आपने किसी के ताल्लुक से आकर बातें बयान की, मामला ख़त्म हो गया, फौरन उसके दिल में उसके ताल्लुक से बातें पैदा हुई, दिल बुरा हुआ, मामला बिगड़ गया। तो यही बात शेख मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहीमुल्लाह बता रहे हैं कि जो चीज़ जादू के जरिए हासिल होती है वही दरअसल चुगलखोरी के जरिए भी होती है। शरीयत कितनी हिकमत के पर मबनी है, गौर कीजिए। एक इंसान कभी जज्बात में होता है, कभी गुस्से में होता है, उसकी हालत जुदा जुदा है। हो सकता है कि कुछ बातें उसने अभी कहीं, थोड़ी ही देर के बाद उसके दिल में ख्याल आया कि मैंने कोई गलत काम कर दिया, मुझसे ऐसा काम नहीं होना चाहिए या मुझको ऐसा नहीं कहना चाहिए था। अब वो तौबा करता है, रुजू करता है, मामला ख़त्म हो जाता है। लेकिन जब चुगलखोरी के जरिए बातों को दूसरों तक पहुंचाया जाता है तो नतीजा क्या निकलता है? इसका मामला तो हल हो चुका है लेकिन उसके असरात दूसरों के ऊपर बहुत ख़तरनाक पड़ते हैं। इमाम सुफियान सौरी रहमतुल्लाह के ताल्लुक से कहा जाता है कि एक शख्स ने उनके पास आकर कुछ बातें बयान की जो किसी आदमी ने उनके ताल्लुक से कही थी। तो उन्होंने एक बहुत प्यारा जुमला कहा, कहा कि उसने मुझ पर एक तीर चलाया था, वो मुझ तक नहीं पहुँचा लेकिन उस तीर को तुमने मेरे पास लाकर मेरे सीने में घोंप दिया, इसलिए कि अगर तुम नहीं बताते तो मुझे कैसे मालूम होता, मुझे कैसे तकलीफ होती। तो ये राबता बनते हैं, वसीला बनते हैं। खबरों में बहुत अहम चीज़ होती है कि आपके खबरों से कितना फ़ायदा होने वाला है, कितना नुकसान होने वाला है, इस पर तवज्जो देने की ज़रूरत है। हम ये खबर जो नशर कर रहे हैं उससे फ़ायदा कितना होगा, नुकसान कितना होगा, यह आपको सोचना है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मोमिन को चालाक, ज़हीन और फतीन बताया है, वो किसी भी घाटे के सौदे के अंदर अपने आप को दाखिल नहीं करता। तो अपने सौदे के बारे में गौर कीजिए। एक तो आज के दौर में नेकियां कमाना बड़ा मुश्किल है और नेकियां करने के बाद उसे बचाना और भी मुश्किल, गंवाना बहुत आसान है। ऐसा ना हो कि यहाँ हम कुछ नेकियाँ करें या ना भी कर पाए, क्योंकि नेकी इबादत जो भी कर रहे हैं अल्लाह उसे कबूल करे ना करे कौन जानता है। इसीलिए इबादत के बाद अल्लाह से कबूलियत की दुआ मांगना चाहिए, रब्बना तकब्बल मिन्ना, परदिगार जो भी हमने किया उसे कबूल फरमा। अगर वो नहीं कबूल करेगा बात ये ख़त्म हो जाती है, नेकी की गई जब कबूल ही नहीं हुई तो फ़ायदा क्या हुआ। आप मस्जिद में जो भी इबादत करें, जो भी नेकी कमाएं, ऐसा ना हो कि दरवाजे पर निकलने के बाद आप उसकी खैरात बाँटें। मोमिन चालाक ज़हीन होता है। सबसे पहला उसूल याद रखिएगा खबरों की तहकीक से मुतालिक, एक बात याद रखिए, अगर आप गीबत, चुगली, इन सारी चीज़ों को, बुराइयों को सुनना पसंद करेंगे तभी आपको आकर बयान किया जाएगा। अगर आपको वो चीज़ ना बयान की जाए, आप उसे नापसंद करें, कोई आपको बयान ही नहीं कर सकता। अगर हम पसंद करेंगे लोग लाकर खबरें देंगे, लोग आकर हमको बातें बताएंगे,
तसर्रुफ मुसर्रिफुल कुलूब किसको कहते हैं? अल्लाह तबारक व तआला के साथ दिलों को उलटने पलटने वाला। हो सकता है कि एक जमात एक शख्सों ने कुछ कहा हो लेकिन अल्लाह ने उसके दिल को पलट दिया, मामला सुधार दिया गया, लेकिन ये गीबत और ये चुगलियाँ, खबरों को इधर से उधर फैलाना और उसमें मिर्च मसाले लगाना उसे मजीद बिगाड़ने का जरिया बन सकता है। इसलिए इसके ऊपर इतनी ज़्यादा सख्ती बरती गई है, कहा कि जब भी आए तहकीक करो। यहाँ सिर्फ हदीसों की तहकीक नहीं है, हालांकि मुहद्दिसीन ने इसी आयत की बुनियाद के पर हदीसों की तहकीक के उसूल ज़ाब्ते बयान किए। क़यामत तक उम्मत मुस्लिमा उसके पर फख्र करती रहेगी। 5 लाख रावियान हदीस की पूरी ज़िंदगी आपको महफूज मिलेगी, और ये इस मकसद के लिए नहीं कि किसी की बुराई बयान करना है, मकसद ये है कि रावी की हकीकत लोगों के सामने आ जाए कि इसकी रिवायत ली जाए या ना ली जाए। उम्मत मुस्लिमा का पूरा सरमाया महफूज है, किसी रिवायत के ताल्लुक से नहीं कहा जा सकता कि ये सही है जबकि वो ज़ईफ़ हो, नहीं, सब बिल्कुल वाज़ह आपको मिलेगी। यहाँ तकियानोसियत, उड़ी उड़ाई बातें या तवाहुमात, इन सारी चीज़ों की कोई जगह नहीं, हर चीज़ को ठोस दलीलों की बुनियाद के पर रखा गया। इतना ज़्यादा एहतियात बरता है मुहद्दिसीन ने, आज ये हदीसें हमारे तक आसानी के साथ पहुँचती, हमें उसका एहसास नहीं। महीनों एक एक हदीस के लिए सफ़र किया करते थे। एक मुहद्दिस जब किसी के बारे में हदीस का इल्म हुआ, जाए गए एक लंबा सफ़र तय करने के बाद, जाकर देखा कि वो अपने घोड़े को दामन उठाकर बुला रहे थे। करीब जाकर देखा उसके दामन में कुछ नहीं था, वापस चले आए। कहा कि जो जानवर को धोखा दे सकता वो इंसान को धोखा क्यों नहीं देगा। इतना ज़्यादा एहतियात बरता गया। उसूल और ज़ाबते फन हदीस के मुतालिक जो मुहद्दिसीन ने तय कर दिए, क़यामत तक का कोई इंसान उससे बेहतर रूल और ज़ाब्ता खबरों की तहकीक का नहीं पेश कर सकता। और हर रूल और ज़ाब्ते के ताल्लुक से कुरान और हदीस की दलीलें मौजूद हैं। इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह ने तो अपना मुकदमा ही उसके पर रखा है। सही मुस्लिम सबसे पहले आप पढ़ेंगे, मुकदमा आएगा रिवायतों के ताल्लुक से। तो तहकीकात, कुरान मजीद दूसरा अहम उसूल बयान करता है, वइन ताइफतान मिनल मुमिनीन इक्ततलू फअस्लिहू बैनहुमा। अगर मोमिनों की दो जमातों के दरमियान इख्तिलाफ हो जाए, झगड़ा होने लगे, जंग होने लगे, तो तुम्हें क्या करना है? फअस्लिहू बैनहुमा बिल अदल, अदल के साथ उन दोनों के दरमियान सुलह करना है। ये कुरान मजीद का हुक्म है। इंसान है, हो सकता है असहाबे किराम में भी गलतफहमियों की बुनियाद के पर जंगें भी। अब यहाँ एक बहुत अहम चीज़, कुरान मजीद एक दूसरे से किताल जंग हो रही है उसके बाद भी दोनों को मोमिन कहा है। ऐसा नहीं है कि एक काफिर हो गया और एक मोमिन है, नहीं। वइन ताइफतानी मिनल मोमिनीन, मोमिनों की दो जमातों के दरमियान अगर किताल जंग होने लगे तो सुलह करो। कुरान ये नहीं कह रहा है कि इसकी बुनियाद के पर वो ईमान से खारिज हो जाते हैं। आज कुफ्र के फतेह बहुत आसानी के साथ बांटे जाते हैं, लगाए जाते हैं, बेचे जाते हैं। इतना आसान नहीं है कि आप किसी के पर भी फौरी तौर के पर कुफ्र का फतवा लगा दें। यहाँ हुकूमतों को काफिर करा दिया जाता है, इतनी आसानी, दीन इतना आसान तुम लोगों ने समझ लिया है कि फौरी तौर पर किसी को काफिर बना दो, पूरी पूरी हुकूमतों को, पूरे पूरे माशरे को काफिर बना दो। ये इख्वानियत क्या है? वही है, फौरी तौर के पर कुफ्र का फतवा। कुरान कह रहा है कि मोमिनों की दो जमातों में अगर इख्तिलाफ हो, जंग भी होने लगे, सुलह कराओ। और अभी आपको एक बहुत बड़ी खबर नहीं आपको न्यूज़ में मिलेगी, क्योंकि बुराइयां सिर्फ तलाश की जाती हैं, अच्छाइयां आपको नज़र नहीं आती। बुराइयां तलाश की जाती है, नहीं मिलती है तो गढ़ ली जाती है और अच्छाइयाँ छुपा दी जाती हैं। पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान कितना शदीद तनाज़ा था, किसने उस मामले को हल किया? सुलह किसने उन लोगों के दरमियान कराई? नहीं बताएगा कोई आपको। सऊदी अरब की कोशिश से दोनों फरीकों के दरमियान अमन को कायम किया गया। ये है कुरान मजीद की आयत के तनाजुर में कि अगर दो जमातों के दरमियान इख्तलाफ हो तो सुलह कराई जाए, इख्तलाफात को ख़त्म किया जाए, ये नहीं कि और उसे बढ़ावा दिया जाए। लोग अपने सियासी मफाद के लिए, मकासद के लिए बाकायदा पूरे के पूरे मुल्क को यरगलमाल बनाते हैं और उसे ब्लैकमेल करते हैं और उसे यूज़ करते हैं।
ये बैन अल-अक़वामी सतह के पर होता है, अफराद की बात नहीं कर रहा, पूरे पूरे मुल्कों को यरगुमाल बना लिया जाता है, ब्लैक मेल किया जाता है अपने मकसद के लिए और अपने फ़ायदे के लिए। कुरान ने कहा सुलह होनी चाहिए, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीन जगह पर झूठ बोलने की इजाज़त दी, जैसा कि मुस्लिम की रिवायत में, उसमें से एक जगह है कि अगर मुसलमान, दो मुसलमान हो, दो जमातें हो या दो मुल्क हो, अगर इनमें इख्तिलाफ हो तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि झूठ बोलकर उनकी सुलह कराई जा सकती है, वहाँ इजाज़त है। यहाँ तो हम सच इसलिए उस मकाम पर बयान करते हैं ताकि मज़ीद इख्तिलाफात हो, झूठ इसलिए बयान करते हैं ताकि इख्तिलाफ में शिद्दत पैदा हो जाए। ये हमारे लिए बहुत बड़ा अलमिया है। ये घर की बात कहिए, जमात की बात कहिए, जहाँ की बात करना है कीजिए, कुरान मजीद के अहकामात क़यामत तक के लिए मुसलमानों के लिए इंतहाई अहम है। इसके बाद कुरान मजीद ने कहा, आम तौर से चलता भी है और इस गलती के अंदर उमूमन लोग मुलव्विस हैं, कुरान मजीद ने इसलिए मर्द और ख़वातीन दोनों को कहा। पहले कहा ला यस्खर कौम मिन कौमिन असा यकुनु खैरम मिनहुम, मर्दों में से लोग मर्दों का मजाक ना उड़ाए, यानी मर्द मर्द का, औरत औरत का। कुरान मजीद ने कहा कि मर्द मर्द का, औरत औरत का, यानी दो दो डिपार्टमेंट अलग हैं। ये नहीं कहा कि मर्द औरत का, औरत मर्द का मजाक ना उड़ाए। कुरान ने कहा कि दोनों डिपार्टमेंट ही अलग हैं, इसलिए कहा कि मर्द मर्द का, औरत औरत का मना है। लेकिन आज आम तौर से सारी चीज़ें चल रही हैं, किसी की खिलकत के ऊपर, किसी के बहुत लंबे होने पर, किसी के बहुत नाटे होने के ऊपर, किसी के बहुत मोटे होने पर, हर चीज़ के ऊपर एतराज़ात। नहीं, ये तो अल्लाह की तख्लीक है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ याद कीजिए, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आईना देख कर पढ़ा करते थे, अल्लाहुम्मा अंत कमा हसनत खल्की फहसिन खुलुकी, कि मेरे परदिगार जिस तरह तूने मेरी खिलकत को हसीन बनाया है उस तरह मेरे अखलाक को भी संवार दे। खल्क और खुल्क, खल्क तख्लीक को, बनावट को कहा जाता है, खुल्क अखलाक को कहा जाता है। तख्लीक के बारे में किसी को इजाज़त नहीं, अल्लाह जैसा चाहे वैसा बना दे। इंसान अपनी मर्जी से ना काला हो सकता है, ना गोरा हो सकता है, ना लंबा ना नाटा, नहीं, ना खूबसूरती और बदसूरती इंसान के इख्तियार में, अल्लाह ने इस बारे में किसी को इख्तियार नहीं दिया। वो जैसे चाहे उसी तरह बनेगा और हम उसमें कोई तब्दीली ला नहीं सकते। हाँ, जिसकी बुनियाद के पर हमारी आखिरत तय होने वाली है, हमारी कामयाबी का दारो मदार है, वो हमारे अखलाक है, हमारे किरदार है। कुरान ने सारी चीज़ें, इबादत, हज, रोज़ा किससे जोड़ा है? अखलाकियात से जोड़ा है। नमाज के बारे में कहा इन्ना सलाता तन्हा अनिल फहशाई वल मुनकर, यकीनन नमाज बेहयाई, बेशर्मी और गलत किस्मों के कामों से रोकती है, यानी नमाज का असल फ़ायदा अखलाक को संवारना है। हज के बारे में कहा मन हज फलम यरफुस वलम यफसुक रजअ कयौमिन वलदत उम्मुहु, कि जो हज अदा करता है और हज में किसी किस्म की बेहयाई, बेशर्मी के, बदअखलाकी के काम नहीं करता, तो ऐसे लौटता है गोया कि उसकी माँ ने उसे आज ही जन्म दिया है। हर चीज़ को अखलाक से जोड़ा गया है। इबादत देख लीजिएगा, ऐसा नहीं है कि आपको सिर्फ आखरत की तरफ लेकर जा रही है, बल्कि हमारे अखलाक को भी उसके ज़रिए संवारा जाता है। अगर वो चीज़ें नहीं आई, हमारे अखलाक नहीं संवरे, इबादत का कोई फ़ायदा नहीं। उन्हीं चीज़ों को ख़ास तौर से यहाँ इस सूरह के अंदर बयान किया गया है। वला तलमिज़ु अनफुसकुम वला तनाबसु बिल अलकाब, बुरे अलकाबात के ज़रिए या बुरे नामों के ज़रिए किसी को नहीं पुकारना चाहिए। एक आदमी जिस नाम से चिढ़ता है, आमतौर से हमारे अगर किसी की कोई चिढ़ है किसी लफ्ज़ पर, किसी जुमले पर, इसका मतलब ये नहीं कि उसको हम चिढ़ाएँ, नहीं, मना कर दिया गया। कौन कितना बेहतर है कौन जानता है। अबू दाऊद की रिवायत, ख़वातीन में चीज़ें ज़्यादा होती हैं, किसी खातून के लंबे नाटे मोटे या उसके जिस्म की बनावट, उसके अखलाक, किसी चीज़ के पर एतराज़ उमूमन होता है, मर्दों में भी होता है, ख़वातीन में। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, आपको पता है, सब जानते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे चहीती बीवी, क्या कह दिया था, हस्बुका मिन सफियता कदा व कदा, आपके लिए सफिया का ऐसा ऐसा होना काफ़ी है, इशारे में, तानी कसीरा, यानी वो नाटी थी, कद में थोड़ा कम थी,
हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला ने जुमला कहा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा, ये नहीं कि इंतहाई चहीती बीवी है, जुमला बर्दाश्त कर लिया जाए, बातों को झेल लिया जाए, नहीं, जगह के पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बात कही, कहा कि लकद कुलती कलिमतन लौ मुसिजत फिल बहर लमसजत, कि आयशा तुमने ऐसा जुमला कहा है अगर उसे समुंदर में मिला दिया जाए तो समुंदर का पानी कड़वा कर दे। या सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत आयशा सिद्दीका को कहा। हम जैसे लोगों की क्या बिसात है अम्मा आयशा के सामने, लेकिन आपने फौरी तौर पर एक्शन लिया। ज़ातियात इज़्ज़त नफ्स इस्लाम में जो तहफ़ अता किया गया आपको किसी मज़हब के अंदर नहीं मिलेगा। किसी की इज़्ज़त के साथ खेलने को किसी को इजाज़त नहीं दी गई, किसी को इजाज़त नहीं दी गई। यहाँ अगर हम किसी की खामी गलती पा लें तो फिर सोचिए कितना बवाल मचाते हैं। ब्लैकमेलिंग बदनामी का एक अलग मसला, इज़्ज़त नफ्स के साथ खेलना ये आसान चीज़ नहीं है। क्या आप किसी की भी इज्जत से खेल जाए? क़ुरान ने इस बारे में, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बारे में जो बात कही, आगे क़ुरान ने चंद अहम चीज़ें बयान की। पहली चीज़ तो ये कहा कि इश्तनिमु कसीरम मिन अद्दन, बदगुमानी से बचो, बुरे ख्यालात, किसी के बारे में अपनी तरफ से कुछ सोच लेना जिसकी कोई बुनियाद ना हो, कोई दलील ना हो, गुमान, बदगुमानी जिसको कहा जाता है, क़ुरान मजीद ने बुनियादी चीज़ से इसको मना किया है। और यही बुनियाद बनती है गीबत की, जासूसी की और देगर बुराइयों की। ये बुनियाद है बदगुमानी। किसी के बारे में आप बदगुमान हो गए तो फौरी तौर के पर आप ये कोशिश करेंगे जासूसी टोह में लगेंगे ताकि मैं जो सोच रहा हूँ उसके एतबार से दलील और प्रूफ फराहम करूँ, ये ऐसा है मैं साबित करके रहूँगा। किसने आपको इजाज़त दी, किसने आपको हुक्म दिया कि किसी के ऐब को तलाश करो? अगर अल्लाह तबारक व तआला जो चादर तान के रखे हुए एक दूसरे के ऐब और गलतियों के पर, ख़ताओं के पर, इसे हटा दे तो एक दूसरे को दफनाना छोड़ देंगे। नबी ने खुद कहा कि आदम की औलाद बहुत ख़ताकार है, किसी को नहीं बख्शा गया, सब ख़ताकार है और थोड़ी नहीं बहुत गलतियाँ करते हैं। तो हम कौन होते हैं किसी की गलती के पर मुआखजा करने वाले, जासूसी करने वाले, टोह में लगे रहने वाले, ऐब की तलाश में लगे रहने वाले? आज सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जितना सख्त कहा किसी के ऐब, किसी की बुराई को तलाश करने वाला, आज सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जो लोगों के ऐब की तलाश में होता है अल्लाह उसके पीछे पड़ जाता है, अबू दाऊद की रिवायत, और जिसके पीछे अल्लाह पड़ जाता है युफ़ज़ीह फ़िल बैत, उसे उसके घर में जलील करता है। जहाँ पर उसे सुकून मिलना चाहिए उसी सुकून की जगह उसको उसके लिए ऐसी जगह बना देता है जहाँ उसे करार नहीं मिल सकता। ये किसी की इज़्ज़त नफ्स और किसी के ऐब की तलाश में लगे रहने वालों के ताल्लुक से बहुत सख्त वईद है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। और ये अल्लाह के रसूल का फरमान है, ऐसा ही होता है। आप किसी के ऐब के पीछे पड़ेंगे यकीनन ऐसा ही होगा जो इस हदीस के अंदर बयान किया गया है। आज सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अपना जायज़ा ले, अपना मुहासबा करे, दूसरों का नहीं। हम दूसरों का मुहासबा, दूसरों की जासूसी ज़्यादा करते अपनी नहीं, जबकि हम अपनी ज़ात और अपनी इस्लाह के मुकम्मल मुख्तार हैं। हम अपनी ख़ता और गलती जितना बेहतर हम जानते कोई नहीं जानता, जितनी इस्लाह हम अपनी कर सकते दूसरों की नहीं कर सकते। इसका मतलब ही नहीं कि आप दूसरों की सलामत कीजिए, नहीं, बल्कि बताने का मकसूद ये कि जितने इख्तियार आपको दिए गए अपनी इस्लाह के किसी और को नहीं दिए गए हैं। आगे और भी गीबत इन सारी चीज़ों से मना कर दिया गया। आ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, गीबत आपको खुद पता है, आ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा दिक्र का अखा का बीमा यकरा, कि अपने भाई का ऐसे अंदाज में तस्करा करना जिसको वो नापसंद करे। साहबा ने कहा कि अल्लाह के रसूल अगर मेरे भाई के बारे में वो चीज़ें जो मैं बयान कर रहा हूँ हकीकत के पर मबनी है, तो आपने कहा गीबत तो यही है जो उसके अंदर है वह बयान करना। कहा कि अगर वो चीज़ ना हो तो आपने कहा कि वो इल्ज़ाम है, बहतान है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क़यामत के दिन मेराज में दिखाया गया, आपको जहन्नम के मंजरनामे पेश किए गए, वहाँ आपने देखा कि कुछ लोगों के नाखून तांबे और पीतल के बने हैं जिससे वो अपने चेहरे और अपने सीने को नोच रहे हैं। कहा कि कौन है? कहा कि वो लोग हैं जो दूसरों का गोश्त खाते थे, चुगलियाँ करते थे, गीबतें किया करते थे। वैसी सज़ाएँ वहाँ मुसल्लत होगी। और ये हमारी नेकियों को सफाचट कर देने वाली चीज़। क़ुरान मजीद ने एक और अहम बात बयान की, ये इनफरादी ज़िंदगी से मुतालिक चंद अहम बातें थी, हालांकि समाजियात से मुतालिक है, लेकिन जिसमें जिसका ख़ास ताल्लुक़ इनफरादी ज़िंदगी से।
आगे एक अहम मसला बयान किया गया जिसका ताल्लुक दरअसल इज्तिमाई ज़िंदगी से है ख़ास तौर पर, यानि बिरादरीज़म। क़ुरान ने एक साफ तसव्वुर पेश किया कि सारे लोग आदम अलैहिस्सलाम की औलाद है, और ये मसला आज हमारे लिए, पहले भी मसला था आज भी है। सहाबा ने प्रैक्टिकली हल कर दिया था लेकिन हमने उसको बढ़ावा दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़तेह मक्का के मौके पर कहा था कि जाहिलियत की तमाम रसूमात, सोच, फ़िक्र, ख़यालात मौजू तहदा कदमैया, आज मैं उसे अपने पैरों तले रौंद रहा हूँ। बताइए, जिसे नबी ने अपने पैरों तले रौंद दिया है, हम उसे अपने सर का ताज बनाए हुए हैं, अपनी शान और शौकत बनाते हैं बिरादरी के नाम पर। आज कुरान मजीद ने साफ कहा, इन्ना करमकुम इंदल्लाही अतकाकुम, हकीकत में अल्लाह के नज़दीक वही सबसे बेहतर है जो जितना ज़्यादा मुत्तकी है। और इस बारे में हर किसी को इख्तियार है कि वह तकवा की ज़िंदगी इख्तियार करे, लेकिन बिरादरी इन सारी चीज़ों के बारे में किसी को इख्तियार नहीं कि कोई अपनी मनचाही बिरादरी के अंदर पैदा हो जाए, नहीं। लेकिन आप तकवा इख्तियार करें, दुनिया के हर इंसान को इस बात की रगबत दिलाई गई है, और फैसले क़यामत के दिन तकवे की अमल की बुनियाद के पर होंगे, बिरादरी की बुनियाद के पर नहीं। मुस्लिम में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साफ कहा, मन बत्ता बिही अमलहु लम युसरे बिही नसबु, जिसे उसका अमल पीछे डाल दे उसे उसका हसब, उसकी बिरादरी, उसका ख़ानदान आगे नहीं बढ़ा सकता। अगर बिरादरी ख़ानदान की बुनियाद के पर इज्जत और शर्फ मिलना चाहिए था तो फिर अबू लहब के बारे में एक मुकम्मल सूरह क्यों नाज़िल हुई, जबकि वो नबी का सगा चचा है। नाम लेकर जिसके बारे में कुरान की सूरह नाज़िल हुई, तब्बत यदा अबी लहब, अबू लहब के दोनों हाथ टूट जाए, नबी का चचा। अबू तालिब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा, 10 साल तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शदीद हिमायत की, ईमान के पर मौत नहीं हुई, कहा कि वो भी जहन्नमी। असल चीज़ ईमान और तकवा है, ख़ानदान बिरादरी नहीं है। कुरान ने साहब कहा, यह तुम्हारी पहचान का ज़रिया है, शान का ज़रिया नहीं। शान पैदा करना है तो तकवा इख्तियार कीजिए। सहाबा सिर्फ ज़बानी मुसलमान नहीं थे, प्रैक्टिकली थे कुरानी मुसलमान। हज़रत अब्दुर्रहमान इब्ने औफ रज़ी अल्लाह ताला, कुरैश जो कि मक्का की सबसे बड़ी बिरादरी थी, जिसमें ख़ुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, कुरैश के थे, इन्होंने अपनी बहन का निकाह, जबकि ये बिरादरी के एतबार से भी इंतहाई आला थे मालदारी में भी, हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बाद इनका नाम, इन्होंने अपनी बहन का निकाह किससे किया, एक आज़ाद करदा गुलाम, हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। रंग रूप कुछ नहीं था, और जो चीज़ थी जिसकी बुनियाद के पर निकाह किया गया वो तकवा था, इस बुनियाद के पर फैसले हुआ करते थे। उन्होंने प्रैक्टिकली अमली तौर पर इन सारी चीज़ों को पेश किया, तभी इस्लाम यहाँ तक पहुँचा है। अगर वो सिर्फ ज़बान के पर इस्लाम को रखते तो इस्लाम वहीं पर सुकड़ कर ख़त्म हो जाता। उन्होंने प्रैक्टिकली अमल कर कर के सारी चीज़ों को बयान किया जिसकी बुनियाद के पर इस्लाम आज पूरी दुनिया में आपको नज़र आता है। उन्होंने जाहिलियत की तमाम रसूमात को, सारे बुतों को अपने पैरों तले रौंद दिया। ये उसकी बरकत है कि इस्लाम आज को हर जगह नज़र आता है। तो ये सूरह हुजरात की चंद अहम बातें मैंने आपके सामने रखी। हुजरात कमरों को कहा जाता है, यानी जो बंद कमरों के अंदर मामलात पेश आते हैं और जिससे घरों का चैन आता है, ये उसके उसूल ज़वाबित हैं। और भी बहुत सारी चीज़ें, आप इस सूरह को पढ़िए, इसकी तफसीर पढ़िए, बहुत कुछ समझ में आएगा। ये समझ के कि मुझे अपनी इस्लाह करनी है, ये नहीं कि हमें दूसरों को सुधारना है। अगर आप अपनी इस्लाह कर ले जाएँ तो इंशाल्लाह दूसरे भी आपके किरदार और अमल की बुनियाद के पर अपनी इस्लाह कर सकते हैं। ये सबसे बड़ा पैगाम है, वरना आम तौर से यही होता है कि अगर आप ख़ुद उन मामलात के पर अमल नहीं करते जिसकी तबलीग कर रहे हैं, जिसके बारे में लोगों को तनकीदें कर रहे हैं, तो वो पलट कर आप पर अटैक करेगा कि हज़रत पहले आप अपनी इस्लाह कीजिए। तो इस सूरह को पढ़िए, समझिए, बहुत अहम पैगाम है जो क़यामत तक हमारे मसाइल के हल के लिए, ख़ास तौर से हमारी समाजी, जमाती, मुआशरती ज़िंदगी के लिए बहुत ज़्यादा कारगर हैं। अल्लाह तबारक व तआला इन अहकामात के पर अमल की तौफीक दे, जो खामियां, जो बुराइयां हैं पौधिकार, उन सारी चीज़ों से हमें महफूज रखे, हमारे किरदार व अमल को इस सूरह का आईना दार बना दे। इस सूरह के आईने तनाजुर में हमारी ज़िंदगी की जो इस्लाह होनी चाहिए वो सारी इस्लाह की हमें तौफीक दे। जो खराबियाँ हमारे अंदर अखलाक किरदार की बुनियाद के पर पैदा हो चुकी हैं, उन सारी बुराइयों से हमारे किरदार और अमल को महफूज रखे, हमारे किरदार और हमारे अखलाक को संवार दे। ऐसे अखलाक को इस्तेमाल
इस्तेमाल करने और अपने आप को मुज़य्यन करने की तौफीक दे, जो कि इस सूरह के अंदर और इस्लाम की दीगर तालीमात के अंदर बयान किए गए हैं। परदिगार तू हमें अपना नेक बंदा बना, ऐसा जिसके अमल की बुनियाद के पर तू राज़ी होता है। हमें अमल की तौफीक दे, जो अमल हम कर रहे हैं परदिगार उन आमाल को अपने फ़ज़ल करम से कबूल फरमा। जब तक हमें दुनिया में रख इस्लाम के पर और हमारा खात्मा ईमान के पर फरमा। आमीन। बारकल्लाहु लना वलकुम फिल कुरान अज़ीम व नफ़ानी व इय्याकुम बिल आयाति व ज़िक्रिल हकीम इन्नहु तआला जव्वादुन करीमुन मलिकुन रऊफुर रहीम।